तो गुप्ता कार बाजार में एक और फैमिली मेंबर जुड़ चुके हैं। भैया कहाँ से आए आप? ग्वालियर बड़ापुर से। बड़ापुर से आए हो आप? भैया आए हैं बड़ापुर ग्वालियर से ही, इन्हें आए हैं, इनने फाइनेंस कराई है गाड़ी। भैया सर्विस कैसी रही फाइनेंस की? नहीं, अच्छी रही। सब तरीके से ओके। गाड़ी कैसी रही, आपने चेक कराई थी गाड़ी? चेक करी, एक नंबर ओके। अच्छी थी। हाँ। तो भैया इनने तो गाड़ी ले ली, अब आप कब आ रहे हो? जल्दी से जल्दी आओ गुप्ता कार बाजार, सीपरी लिंक रोड, आसाराम बापू आश्रम के सामने। इनका सपना पूरा हो गया, आपका भी सपना पूरा करूंगा, तो जल्दी से जल्दी आओ गुप्ता कार बाजार। थैंक यू सो मच।